यस अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर मैं सभी का स्वागत करता हूँ। फटाफट आ जाएं लाइव जितने भी बच्चे हैं, और काफी इंपॉर्टेंट क्लास चल रही है। यस यस सभी लोग आ जाएं। ऑफ व्हाट इज पास्ट और पासिंग और टू कम दिस लाइन इज, तो ये लाइन कहां से ली गई जल्दी जल्दी बताइए। यस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सेलिंग टू बाइजेंटियम। Selling to Byzantium. Yes, Selling to Byzantium is the old name of Constantinople's or Istanbul is a poem of William Butler Yeats. Written in 1926, first poem in the 1928 collection, The Tower. It is the first poem of The Tower. 32 lines poem divided into 4 octaves, 8 line stanzas, each made up of 8 lines of iambic pentameter. राइमिंग स्कीम की अगर बात की जाए तो ए बी ए बी ए बी सी सी। ईट्स हैज यूज सेलमन एंड मैकेरल, व्हाट आर दे, फटाफट आंसर दें। यस आई एम वेटिंग। ईट्स हैज यूज सेलमन एंड mackerel, what are they? A variety of trees? No. A variety of snakes? No. A variety of dish? No. So, ho gaya kya? D. A variety of fish. A variety of fish. LT grade में मैंने पढ़ाया था आप लोगों को. Yes. ये देखिए, द सैल्मन फॉल द मैक्रेल क्राउडेड सीज फिश फ्लेश और फॉल्स कमेंट ऑल समर लॉन्ग। सेलिंग टू बाइजेंटियम इज पब्लिश्ड इन, कब पब्लिश हुई सेलिंग टू बाइजेंटियम, कब इसको पब्लिश कराया गया इंपॉर्टेंट पोयम, कब डियर इसको पब्लिश कराया गया। Selling to Byzantium published in, yes, The Tower 1928. A will be the right answer. Byzantium has become a symbol of a country of, Byzantium has become बन चुका है a symbol of a country of art and philosophy, art and love, fish and flesh, yeah, none of these. So art and philosophy हो जाएगा, art and philosophy, absolutely fine dear. Yes, the Flaconer refers to controlling force, the Falconer refers to controlling force, the government, center of wheels, none of these. So, क्या हो जाएगा? Controlling force हो जाएगा. Yes, controlling force. The Second Coming by W.B. Yeats, important facts. The Second Coming is a poem by W.B. Yeats. An Irish poet or dramatist. It is written in 1919, first published in the Dial in November 1920. Yes, it is also included in Yeats poetry collection, Michael Robarts and the Dancer 1921. Kenu Ajbe is an African writer who has used the phrase "things fall apart" for his novel. Okay. Byzantium is a symbol of city of soul, the city of Europe, the city of Asia. Yeah. None of these. Byzantium is a symbol of the city of soul. It is the answer, the city of soul. Yes, A will be the right answer.
Those dying generation refers to birds in the trees, all the mortal creatures, men in their houses, none of these. So birds in the trees हो जाएगा. When was Raja Rao's first novel? एक मिनट, sorry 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 sorry. नहीं नहीं नहीं, birds and sorry sorry. Birds in the trees नहीं हो जाएगा. All the mortal creatures हो जाएगा. A will be right answer. All the mortal creatures. When the Raja Rao first novel Kantapura published? तो कांतापुरा को कब पब्लिश कराया गया? 1938 is the right answer. Yes. राजा राव कांतापुरा पब्लिश 1938. Right? Yes, yes, yes. In one of the finest novel come out of mid 20th century in India. It is a story of how Gandhi's struggle for independence from the British came to a typical village, Kantapura, in South India. Clear? Who called Shakespeare and up start crow? अब आएगी तुम लोग की जान में जान. इस क्वेश्चन से है आपकी जान पहचान. Right? बताएं. अब तुम लोग ऐसे करोगे, ओ क्या क्वेश्चन है. Who called Shakespeare and up start crow? रॉबर्ट ग्रीन यार, डी हो जाएगा, रॉबर्ट ग्रीन. द पैम्फलेट वॉज कॉल्ड द ग्रोट्सवर्थ ऑफ फिट इन विच रॉबर्ट ग्रीन अटैक द एक्टर विलियम शेक्सपियर एज एन अपस्टार्ट क्रो. विच इज करेक्ट, इसमें आपको बताना है कौन सा है करेक्ट. करेक्ट कौन सा है जल्दी बताइए. आई एम वेटिंग. यस यस, आई एम वेटिंग डियर. Which is correct? Yes. The poet with the philosopher are dead. The poet and philosopher are dead. The poet and philosopher are dead. नहीं होगा. The poet and philosopher is dead. B will be the right answer. बाकी सारे कट जाएंगे. And होता है, with नहीं होता. The poet and the philosopher लगा होता तो यहां R लगा होता, ये भी गलत है. तो जितने बच्चों का सही है B. या एब्सोल्यूटली फाइन. और जो फर्स्ट टाइम बच्चे देख रहे हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सेशन को लाइक कर लें. Who wrote the Vicar of Wakefield? बताएं. The Vicar of Wakefield किसका वर्क है? मेरेडिथ, ऑलिवर गोल्डस्मिथ, लैम्ब या नन ऑफ दीज? सहलजा ने लाइन कंप्लीट कर दी है. हु रोट द विकर ऑफ वेकफील्ड? ऑलिवर गोल्डस्मिथ इज द राइट आंसर. ऑलिवर गोल्डस्मिथ का काफी फेमस नॉवेल है, इसको विक्टोरियंस ने काफी एडमायर किया था, पसंद किया था, और काफी पढ़े जाने वाली नॉवेल है. मैं तो नहीं पढ़ा ज्यादा इस नॉवेल को, ऐसे ही देखा है बस, क्योंकि यूजीसी नेट लेवल पे ये नॉवेल और थोड़ा सा इधर उधर पढ़ा है मैंने, दो चार पेज देखे होंगे लाइब्रेरी वगैरह में, कोई पर्सनली हमने नहीं खरीदी. पर्सनली इंसान क्या खरीदता है? वर्ड्सवर्थ की बुक लेगा, है ना, चार्ल्स डिकेंस की नॉवेल पढ़ लेगा, या विलियम शेक्सपियर की ट्रेजेडीज पढ़ लेगा, उनके प्लेस पढ़ लेगा, कॉमेडीज पढ़ लेगा, जो ज्यादा फेमस है, है ना, उनको पढ़ लेता है. मिल्टन का पढ़ लेगा, पैराडाइज लॉस पढ़ लेगा, है ना. यस यस यस. या टी एस एलियट, वेस्टलैंड थोड़ा बहुत पढ़ लेगा, जो ज्यादा फेमस है वही पढ़ा जाता है. स्ट्राइफ जस्टिस गालफर्थी का पढ़ लेगा. ये किताबें आपको घरों में मिल जाएंगी. यस यस, श्रीपाल के आने से आ गई है खुशी. श्रीपाल कैसे हैं? The Vicar of Wakefield, subtitle A Tale, is a novel of Anglo-Irish writer Oliver Goldsmith. It was written from 1761 to 1762 and published in 1766. It was one of the most popular and widely read 18th century novels among Victorians.
हाँ अरविंदो का है, रविन्द्रनाथ टैगोर का आप पढ़ सकते हैं, गीतांजलि सरोनी नायडू का पढ़ सकते हैं, है ना, कई सारे हैं। या मेड लाइट ऑफ, मेड लाइट ऑफ क्या होता है, एडीएम है। श्रीपाल कहाँ चले गए थे आप, मेड लाइट ऑफ। बताएं मेड लाइट ऑफ, अच्छा क्वेश्चन है। यस मेड लाइट ऑफ, प्यारा क्वेश्चन भैया। ऐसा है मेड लाइट ऑफ एक इडियम होता है जिसका मतलब होता है चीजों को गंभीर रूप से ना लेना, ट्रीटेड इट लाइटली। क्या हो जाएगा, ट्रीटेड इट लाइटली। यस ट्रीटेड इट लाइटली यानी चीजों को गंभीर रूप से ना लेना। ठीक है, यस। एवरी इंच अ जेंटलमैन, एवरी इंच अ जेंटलमैन। ठीक है, सम वॉट पार्शली एंटायरली कैलकुलेटिव, बताएं। एवरी इंच अ जेंटलमैन, बताएं। यार श्रीपाल तुमको तो गाना गाना चाहिए, अब मुझे रात दिन सर जी की क्लास का ख्याल है, क्या करूँ हाय मैं, डेट आने में बवाल है। एवरी इंच जेंटलमैन बताइए। एवरी इंच जेंटलमैन, एवरी इंच जेंटलमैन। तो देखिए सी होगा, एंटायरली इज द राइट आंसर, एंटायरली जो पूरी तरह सज्जन हो। यस एवरी इंच जेंटलमैन, अ ब्रेव नोबल माइंडेड और टेवरलेस मैन, बताएगा क्या हो जाएगा। टेवरलेस यानी बहादुर सज्जन पुरुष, गैलेंट यू कैन से। बेटा एक मिनट, बेटा एक मिनट, यस यस यस, ब्रेव नोबल माइंडेड और टेवरलेस मैन। गैलेंट कहलाता है, सी होगा गैलेंट। रेकलेस लापरवाह यानी शोइंग अ लैक ऑफ केयर अबाउट डेंजर। यस यस यस, रोबस्ट हट्टा कट्टा। यस विच प्ले ऑफ शॉ हैज द सब टाइटल ऑफ कॉमेडी एंड फिलोसफी, विच प्ले ऑफ शॉ हैज द सब टाइटल ऑफ कॉमेडी एंड फिलोसफी, बताए कॉमेडी एंड फिलोसफी, फटाफट आंसर दें।
Which playoff show has a subtitle of comedy and philosophy? Man and Superman. Man and Superman is a four-act drama written by George Bernard Shaw. In 1903, the series was written in response to a call of Shaw to write a play based on the Don Juan theme. Man and Superman opened at the Royal Court Theatre in London on 23rd May 1905, but it omitted the third act. Full of twists and turns. मतलब जादू टोना करना है. Full of twists and turns. Sorry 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 sorry. Full of twists and turns यानी घुमावदार रास्ता. जादू टोना तो मैंने अगले क्वेश्चन का बोल दिया. घुमावदार रास्ता. Tortuous कहलाएगा. ए सिंच क्या होता है? सिंच का मतलब होता है इफेक्ट, प्रभाव. फैसाइल क्या होता है? आसान, इजी. द प्रैक्टिस ऑफ मैजिक. द प्रैक्टिस ऑफ मैजिक. जादू टोना विचरी हो जाएगा. बी विल बी द राइट आंसर. विचरी कहलाता है. कॉर्पोरियल, शारीरिक, बॉडीली आप कह सकते हैं, विचरी हो गया. ओके. इट टुक सेवरल मेन टू द फॉलन ट्री आउट ऑफ द यार्ड. इट टुक सेवरल मेन टू द फॉलन ट्री आउट ऑफ द यार्ड. किसी चीज को कहीं से बाहर निकालने के लिए, किसी चीज को कहीं से बाहर निकालने के लिए हॉल का यूज करते हैं, तो हॉल हो जाएगा. इरेक्ट का मतलब होता है सीधा, डायरेक्ट, स्ट्रेट. ठीक है. यस यस, हॉल हो जाएगा. कई लोग लगे गिरे हुए पेड़ को बाहर निकालने के लिए यार्ड से. गो फॉर अ सॉन्ग, इंपॉर्टेंट एडियम है, बताइए. गो फॉर अ सॉन्ग. I am waiting. Go for a song. फटाफट आंसर दें. Go for a song. One favorite music, happy go lucky attitude, sold cheaply. तो go for a song का मतलब होता है बहुत ही कम कीमत पर बेच देना. एक गाना सुनाया और बेच दिया. पार्टीज वगैरह हम देखते हैं ना, एक गाना कोई गाया था, लोग बहुत पैसे उड़ाने लगते हैं ऐसे ऐसे. तो क्या हो जाएगा? Sold cheaply. Yes. मेक एन एस आउट ऑफ, idiom बताना है. तो मतलब होता है किसी को बेवकूफ बनाना, बेवकूफ दिखाना. कॉज समवन और वनसेल्फ टू लुक फुलिश और स्टूपिड. ए करेक्टली स्पेल्ट वर्ड आप बताइए. इसमें से करेक्टली स्पेल्ट वर्ड क्या होगा जल्दी बताएं. तो क्या हो जाएगा? रेवलर्स हो जाएगा. रेवलर्स हंसी मजाक करने वाला. विच ऑप्शन इज करेक्ट? द कैनोनाइजेशन हैज फोर स्टैंजा. द कैनोनाइजेशन हैज एजी गार्डनर बिलोंग्स टू रोमांटिक एज. द कंप्लीट नेम ऑफ ग्रीस कर्नाड इज ग्रीस रघुवरन कर्नाड या मिलर वॉज बॉर्न इन 1915. इसमें से आपको बताना है करेक्ट कौन सा है. एजी गार्डनर बिलोंग्स टू मॉडर्न एज होगा. पहली बात तो रोमांटिक एज नहीं होगा, मॉडर्न एज होगा. राइट. कैनोनाइजेशन है फोर स्टैंजाज नहीं होगा, फाइव स्टैंजाज होगा. फाइव स्टैंजाज है. पब्लिश इन 1633. द कंप्लीट नेम ऑफ ग्रीस कर्नाड इज ग्रीस रघुवरन कर्नाड. बिल्कुल. अगर आपको ये लग रहा है तो ये भी गलत है. मिलर वॉज बॉर्न इन 1915. ये सही मुझे लग रहा है, डी होगा. तो फिर गिरीश कर्नाड का पूरा नाम क्या है?
बताइए ना, आप लोग को पूरा नाम बताना है, मैसेज करके बताना है इनका। यस, पूरा नाम मैसेज करके बताना है, लेक्चर के बाद में पूरा नाम मैसेज करके बताना है। अभी इतना ही रखते हैं, थैंक यू वेरी मच, ठीक है? यस, और बहुत जल्दी हम लोग नेक्स्ट सेशन में जुड़ेंगे, शानदार सेशन में जुड़ेंगे। लेट्स क्रैक इट, बाय बाय। Thank you.